वेलकम टू पबजी इंडिया एयरलाइंस। पबजी इंडिया एयरलाइंस में आपका स्वागत है। हिंदी में जानकारी के लिए एक दबाएं। For English, press 2. अगर कोई बीच में बोला तो आपातकालीन स्थिति में गधे के पूत या हनामूत नामक ऑक्सीजन मास्क आपके मुंह पे लटक पड़ेंगे। इस विमान में पीछे की तरफ एक बड़ा सा द्वार दिया गया है जहाँ से आप सभी को लात मार के बाहर किया जाएगा। तथापि यह द्वार इतना भी विशाल नहीं होगा जितना गोली पड़ने पर आपकी गांड के खुले हुए कपाट होंगे। सभी खतरों के खिलाड़ियों से अनुरोध है वे अपनी अपनी टीमों के साथ ही उतरे। भोसड़ी वाले बनके अकेले उतरने का प्रयास ना करें, अन्यथा आपका हरा पाद निकलना निश्चित है। किसी लड़की की आवाज सुनने के पश्चात उसके नाम अपनी जायदाद तक कर देने वाले लौंडों को मुंह से लेके अंतड़ियों तक की सैनिटाइजेशन की सेवा निःशुल्क दी जाएगी। हम आशा करते हैं कि आपके घोंसले जल्दी आजाद हों। पबजी इंडिया एयरलाइंस चुनने के लिए धन्यवाद। चुदें।